हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विक्रांत। आइए शुरू करते हैं। पिछली वीडियो में हमने बनाना सीखा था पाइप पिंच। आइए बनाना सीखते हैं सिलाई रिंच। इसके लिए हमें एक रोड में बेल्ट करना है, कुछ पत्ती और कुछ रोलर बेल्ट करने के बाद में हमको बनाना पड़ेगा सिलाई रिंच का आगे वाला हिस्सा। इसके लिए एक पत्ती और लेनी पड़ेगी और रोड के सहारे इसको फिक्स कर देंगे। उसके बाद कुछ बेल्टिंग करने के बाद में कुछ इसको रोड को कुछ इस तरह से चढ़ा लेंगे और ये बन गया सिलाई रिंच के आगे का हिस्सा। ये जो हिल रहा है, इसको मूवमेंट को रोकने के लिए हम एक रोड और फिट करेंगे ताकि ये हिले डुले ना। आप चेक कर लेते हैं कि इसके बाद ये हिल रहा है, डुल रहा नहीं है। तो ये हमारा बनकर तैयार हुआ सिलाई रिंच। अब इससे देखते हैं ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो इससे खोलते हैं एक पाइप की एल्बो और ये देखिए बहुत ही आसानी से खुल रही है। ये आपको कैसा लगा? लाइक शेयर सब्सक्राइब